ओके स्टूडेंट्स दे आर जॉइनिंग लेट. वेट अ मिनट. ओके नाउ स्टूडेंट्स वी डिस्कस इन लास्ट क्लास ओके वेट अ मिनट मुझे वो सेटिंग करनी पड़ेगी अदरवाइज आप सब का डिस्टर्बेंस होगा. एक मिनट बस. चलो ओके यू हैव डाउट आई विल क्लियर. इंटरसेक्शन ऑफ अ लाइन. सी वी डिस्कस दैट हाउ टू फाइंड इक्वेशन व्हेन टू लाइन इंटरसेक्ट. सपोज आई हैव लाइन 2x plus 3y minus 6 equal to 0, 4x plus 5y plus 2 equal to 0. अगर देखो मुझे बहुत quickly, I want to reduce steps. I can very quickly form. मैंने क्या बताया था? Suppose L1 is this, L2 is this. So I told you L1 plus 2 lambda L2, right? Equal to 0. This is the equation of line formed by intersection of these two lines. But we can very quickly directly also form equation. How? We can do like this. 2 plus 4 lambda x plus 3 plus 5 lambda y plus minus 6 plus 2 lambda. A constant. What I'm doing, I'm writing first line coefficient. I'm writing x coefficient of first line. Then I'm writing second coefficient multiplied with lambda. Then I am writing what y coefficient of first line and I am writing what second line coefficient of y and multiplying it with lambda. Then I am writing third constant. I am writing constant of line 1 and multiplying second constant with lambda. Aa raha hai samajh mein? आप सबको समझ में आ रहा है? कितनों को आ गया समझ में? यू कैन डायरेक्टली राइट. इससे बहुत टाइम सेव होगा. ओके नाउ सपोज आई हैव इक्वेशन दिस 2x plus 3y equal to 4 and I have 6x plus 2y equal to 6. Now I need to find the equation. Of intersection. So what I can do? I can directly find the equation. How I can directly find the equation? 2 plus 6 lambda x plus 3 plus 2 lambda y equal to, or I can take everything right, I can keep it left, 4 plus lambda 6. Right mein bhi rakh sakta hoon, left mein bhi la sakta hoon. Ye humne last class mein padha tha. Now I am writing equation very quickly. Theek hai? Okay. Now let's come to question. अब मैंने आपको ये क्वेश्चन होमवर्क दिया था. कितने बच्चों ने किया ये होमवर्क? एक्सप्लेन अगेन सर. आई अगेन एक्सप्लेन. कुछ बोलो भाई. आर किसी ने किया क्या? ये कैसे करेंगे क्वेश्चन? How we will do? I have two lines.
this and this. I need an equation of line passing through intersection of these two lines and parallel to this line. So see, I need an equation of line intersecting through to these two lines. Intersection मतलब क्या? Lambda लगा के equation निकालूंगा. 9 plus 11 lambda x. 9 लिया, दूसरी equation को lambda से multiply किया. Plus 11 plus 4 lambda y plus 3 plus 2 lambda equal to 0. ये समझ में आया? यहां तक आया? वेदांत आया समझ में? आ गया. ओके. अब मुझे क्या करना है? पैरेलल है किसके? 2x plus 4y minus 5 equal to 0. ये दोनों पैरेलल है. When two lines are parallel, what I do? What is the condition? A1 by B1 is equal to A2 by B2. I already told you this. So I'll just apply A1, B1, A2, B2. A1 by B1 is equal to A2 by B2. 9 plus 11 lambda divided by 11 plus 4 lambda is equal to 2 by 4. Now I will cross multiply, I'll get lambda. How? 36 plus 44 lambda is equal to 22 plus 8 lambda. I've just done cross multiplication. Now I solve that. 14 equal to minus 36 lambda. लैम्डा एक्स साइड ले आया और कॉन्स्टेंट एक्स साइड ले आया. लैम्डा इक्वल टू माइनस 7/80. कितनों को आया समझ में? हाउ मेनी अंडरस्टूड दिस? आ रहा है युगान? शायद आप अभी ज्वाइन किए हो, नेटवर्क इशू होगा. आपको भी समझ में आ रहा है मैं कर क्या रहा हूं? आर यू एबल टू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम डूइंग? ओके, चलो अभी सब बच्चे आ गए तो मैं फिर से एक बार बोल देता हूँ. स्टूडेंट्स, आप सबको ये चीज का ध्यान रखना है, आप गूगल क्लासरूम ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जो भी आपका होमवर्क है और जो भी अब नेक्स्ट डिस्कशन होगा हमारा, होमवर्क और असाइनमेंट शीट्स, सब आपको गूगल क्लासरूम में आई विल पुट, बिकॉज वहां पे मैनेज करना इज वेरी इजी. ओके, युगांश यू कैन ऑल्सो ज्वाइन. आई विल जस्ट एक्सप्लेन व्हाट आई एम डूइंग. सी, देयर आर टू लाइंस. फाइंड द इक्वेशन ऑफ लाइन पासिस थ्रू इंटरसेक्शन ऑफ, ये होमवर्क दिया था मैंने, इंटरसेक्शन ऑफ दीज टू लाइन्स, intersection of these two lines and parallel to this line. तो मैं पहले intersection line की equation निकाल ले रहा हूँ. I'll directly take equation. 9 plus 11 lambda x plus 11 plus 4 lambda y plus 3 plus 2 lambda equal to 0. I am directly taking equation. Line 1 के coefficients as it is ले लो और line 2 के जो coefficients है उसको lambda से multiply कर दो. अब देखो, A1 B1 ये रहा, A2 B2 ये रहा. जब दो लाइंस पैरेलल होती है तो A1 by B1 is equal to A2 by B2. तो A1 by B1 is equal to A2 by B2. A1 आ गया 9 plus 11 lambda, B1 आ गया 11 plus 4 lambda. A2 मेरा 2 है, B2 मेरा 4 है. I'll cross multiply. 36 plus 44 lambda is equal to 22 plus 8 lambda. लैम्डा को एक साइड ले जाओ, माइनस 36 लैम्डा इक्वल टू 40, लैम्डा इक्वल टू माइनस 7/80. अब कुछ नहीं करना है, लैम्डा को सब्स्टिट्यूट कर दो, लैम्डा को सब्स्टिट्यूट कर दो माइनस 7/18 को. लैम्डा इक्वल टू माइनस 7/18 आ गया. आई विल जस्ट सब्स्टिट्यूट इन द इक्वेशन. क्या थी?
नाइन प्लस इलेवन लैम्डा एक्स प्लस इलेवन प्लस फोर लैम्डा वाई प्लस थ्री प्लस टू लैम्डा इक्वल टू जीरो। लैम्डा की वैल्यू पुट करूंगा, लैम्डा की वैल्यू माइनस, तो क्या हो जाएगा माइनस 77 बाय 18 एक्स प्लस 11 माइनस 28 बाय 18 एक्स वाई प्लस 3 माइनस 14 बाय 18। मैंने बस लैम्डा पुट कर दिया है। यहां तक कितनों को आ रहा है समझ में? हाउ मेनी आर अंडरस्टैंडिंग टिल दिस पॉइंट? आ रहा है? बस बेस सेम कर दो, 18 9 जा 162 माइनस 77 एक्स प्लस 11 इंटू 18 क्या हो जाएगा 198 माइनस 28 वाई प्लस 54 माइनस 14 अपॉन 18 इक्वल टू जीरो। 18 को इधर ले आओ, डायरेक्ट आपका आंसर आ जाएगा। 162 माइनस 77 कर दो 5 85 एक्स प्लस 1 सॉरी 170 वाई प्लस 40 इक्वल टू जीरो, ये आपकी इक्वेशन आ जाएगी। ठीक है, अभी एक न्यू स्टूडेंट ने ज्वाइन किया है, उसको पता नहीं समझ में आया होगा कि नहीं। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, कितनों, अब आप देखो इसे 5 कॉमन भी निकाल सकते हो, 5 कॉमन निकाल के सॉल्व कर दोगे तो और सिंप्लीफाइड इक्वेशन हो जाएगी। 17x प्लस 34y प्लस 8 इक्वल टू जीरो, ये आपकी इक्वेशन आ गई। और देखो अगर आप इससे और सिंप्लीफाई कर दोगे तो और आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये मेरा एक क्वेश्चन। ठीक है स्टूडेंट्स, आप इसको ट्राई करो सॉल्व करने का, आपको मैंने कॉन्सेप्ट बताया। कैन यू ट्राई टू सॉल्व दिस क्वेश्चन, देन विल कम टू न्यू कॉन्सेप्ट। मोस्टली आपको मैं सारे कॉन्सेप्ट आज पढ़ा दूंगा। कैन यू सॉल्व दिस क्वेश्चन? इक्वेशन ऑफ लाइन पासिंग थ्रू इंटरसेक्शन ऑफ दिस लाइन एंड दिस लाइन एंड परपेंडिकुलर टू एक्स प्लस वाई इक्वल टू 11 एंड परपेंडिकुलर टू एक्स प्लस वाई इक्वल टू 11 देखो एक है मेरी 2x प्लस 2y इक्वल टू 1, एक है मेरी माइनस 3x माइनस 8y प्लस 3 इक्वल टू 0। तो मैं इसको भी लेफ्ट साइड ले आता हूं। ओके, ट्राई करो 2 माइनस 3 लैम्डा x फिर प्लस इसको करो क्या होगा 2 माइनस 8 लैम्डा y प्लस माइनस 1 प्लस 3 लैम्डा इक्वल टू 0। ये मेरी पहली इक्वेशन है। दूसरी इक्वेशन क्या है मेरी, x प्लस y इक्वल टू 1। देखो कॉन्स्टेंट से कुछ मैटर नहीं करता, ये मेरा a1 है, ये मेरा a2 है, ये मेरा b1 है, ये मेरा b2 है। अब लाइन जब परपेंडिकुलर होती है तो क्या कंडीशन लिखते हैं, a1 a2 प्लस b1 b2 इज इक्वल टू 0। I'll see Sohail. मैं क्या से करेक्ट है, A1 A2 प्लस B1 B2 इक्वल टू 0। तो मैं क्या कर दूंगा, सॉल्व कर दूंगा 2 माइनस 3 लैम्डा इंटू 1, B1 1 है मेरा, B2 भी 1 है, प्लस 2 माइनस 8 लैम्डा इक्वल टू 0, 4 माइनस 11 लैम्डा इज इक्वल टू 0, लैम्डा इक्वल टू 4 बाय 11। ओके, कितनों को आ रहा है समझ में? हाउ मेनी अंडरस्टैंडिंग दिस?
मैं क्या कर रहा हूं, वेदांत को आ रहा है, ऋषभ को आ रहा है, सबको आ रहा है? कोई स्टूडेंट जिसको डाउट है? ठीक है, अब लैम्डा की वैल्यू डालो, लैम्डा की वैल्यू डालो, 2 माइनस 12 बाय 11 एक्स प्लस 2 माइनस 32 बाय 11 वाई माइनस 1 प्लस 12 बाय 11, तो 22 माइनस 12 एक्स 22 माइनस 32 बाय माइनस 11 प्लस 12 अपॉन 11 इक्वल टू 0। ये पूरा एलसीएम ले लो, 11 हट जाएगा, क्या आ जाएगा, 10 एक्स माइनस 10 वाई प्लस 1 इक्वल टू 0। फिर से ओके, अभी आपको समझ में आ रहा है मैंने क्या किया? कुछ डाउट है अभी आपको? आई लगे एक्सप्लेन। देखो कुछ नहीं क्या है, मैंने नॉर्मल, मैं नॉर्मल कॉन्सेप्ट यूज कर रहा हूं जो मैंने आपको पढ़ाया था लैम्डा वाला। देखो ये दो लाइन है, इंटरसेक्ट हो रही है, तो देखो पहली लाइन के कोफिशियंट एज इट इज लिख दो और दूसरी लाइन के कोफिशियंट को लैम्डा से मल्टीप्लाई कर दो, तो माइनस 2 माइनस 3 लैम्डा एक्स, 2 माइनस 8 लैम्डा वाई, माइनस 1 प्लस 3 लैम्डा। पहले क्या था, L1 प्लस लैम्डा L2 करते थे, लैम्डा 12 बाय 11 आ रहा है, A1 A2 A1 B1 प्लस A1 8 क्या था, थर्ड स्टेप अगेन। अच्छा मैं समझ गया आप क्या बोल रहे हो, और क्या बोल रहे हो कि मैंने ओके आप बोल रहे हो सर A1 A2 ये मल्टीप्लाई होगा, ऐसा बोल रहे हो राइट, A1 A2 B1 B2 इक्वल टू 0, सो 2 माइनस 3 लैम्डा इनटू 2 माइनस 8 लैम्डा प्लस 1 इक्वल टू 0, ऐसा बोल रहे हो आप वेदांत, यू आर टेलिंग लाइक दिस? अरे होमवर्क था, परपेंडिकुलर का यही इक्वेशन होता है ना, व्हाट इज द इक्वेशन ऑफ परपेंडिकुलर, A1 A2 प्लस B1 B2 इक्वल टू 0 राइट, टू एक्स प्लस टू वाई माइनस 1 प्लस 1, तो ठीक है ये सही कर दिया मैंने, ठीक है इतना आपको समझ में आ रहा है, A1 A2 प्लस B1 B2 इक्वल टू 0, A1 A2 ये होगा, अब इसको सॉल्व करना पड़ेगा, इससे फिर लैम्डा आएगा, ठीक है इसको आप कर लेना, लैम्डा आएगा इसमें पुट कर देना, और इफ टाइम परमिट्स आई विल कम अगेन बिकॉज आई हैव टू टेक न्यू कॉन्सेप्ट बिकॉज आपका एनसीईआरटी का पोर्शन इज रिमेनिंग, आई विल रिटर्न बैक, आई डिड मिस्टेक, I'll again come back. ठीक है, let's go to next concept. I'll again come back to this. Distance of a point from a line. This is the new concept. Suppose I have a line 6
6x plus 4y plus 8 equal to 0. And I want to find distance from 2 comma 2. Now see how we find the equation or how we find the distance. Suppose I have line ax plus by plus c equal to 0. और मुझे पॉइंट दिया है. सपोज पॉइंट इज एक्स वन वाई वन. सपोज पॉइंट इज एक्स वन वाई वन. हाउ आई विल फाइंड द डिस्टेंस? ए एक्स वन प्लस बी वाई वन प्लस सी अपॉन अंडर रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर. दिस इज द डिस्टेंस. मॉड ले लेना बिकॉज डिस्टेंस इज ऑलवेज पॉजिटिव. एक्स वन वाई वन क्या है? दिस पॉइंट से मैं डिस्टेंस ले रहा हूँ. दिस पॉइंट से मैं डिस्टेंस ले रहा हूँ. नाउ आई एम सपोज टेकिंग डिस्टेंस ऑफ 2, 2 फ्रॉम दिस लाइन 6x plus 4y plus 8 equal to 0. What I will do? I'll put points in place of x and y. X की जगह 2 डाल दूंगा, y की जगह 2. ये मैं 3 भी ले सकता हूँ, 4 भी ले सकता हूँ. I can take any point. I'm just considering 1.2, 2. 6 into, I'll put this 2, plus 4 into this 2, plus 8 upon under root of 6 square. Plus 4 square. I should take mod because I want to take positive sign. I'll solve this, I'll get the answer. 12 plus 8 plus 8 divided by 36 plus 16. Kya aa gaya? 52. 28 by under root 52. Or 28 by 2 under root 13. 14 by root 13 मेरा डिस्टेंस हो गया. क्या डिस्टेंस? 2, 2 का इस लाइन से. नाउ आई हैव गिवन 6 क्वेश्चंस. आई हैव गिवन 6 क्वेश्चंस. नाउ व्हाट आई विल डू, यू एंड आई बोथ विल सॉल्व दिस क्वेश्चन. यू एंड आई बोथ विल सॉल्व दिस क्वेश्चन. आई नीड टू फाइंड डिस्टेंस ऑफ 2x plus 3y plus 5 फ्रॉम दिस लाइन. 2x plus 3y Now how we will find? How we'll find? Just put distance. X की जगह 2 डाल दो, y की जगह 3 डाल दो और solve कर दो. कैसे? 4x, sorry, line 2x plus 3y plus 5 equal to 0. 2 की जगह 2 डाल दूंगा, 4 plus 9 plus 5 upon under root 4 plus 9. क्या आएगा? 18 by under root 13. ये मेरा distance हो गया. किसका? इस पॉइंट का लाइन से. इस पॉइंट का लाइन से. ओके, कितनों को आया समझ में? हाउ मेनी अंडरस्टूड दिस? हाउ मेनी अंडरस्टूड दिस? डिस्टेंस ऑफ अ पॉइंट फ्रॉम अ लाइन. डिस्टेंस ऑफ अ पॉइंट फ्रॉम अ लाइन. ओके, कैन यू फाइंड डिस्टेंस ऑफ दिस? डिस्टेंस ऑफ दिस ऑल्सो. And tell me fast. Distance of a point from a line. 3, 3 from this. 3, 3 from this. What is the formula? X की जगह 4, 4 X की जगह 3 डालो, Y की जगह 3 डालो. ये वाला 3. See, 4 into 3 minus 3 plus 2 upon under root of 4 square plus 1. क्या हो जाएगा? 12 minus 3 plus 2 upon under root 17. क्या आएगा? 11 by root 17. स्क्वायर करते हैं, स्क्वायर करते हैं. सोहेल आ रहा है समझ में आपको? कितनों का यही आया? हाउ मेनी गॉट दिस? हाउ मेनी गॉट सेम? हाउ मेनी गॉट सेम आंसर? और हाउ मेनी अंडरस्टूड? हाउ मेनी गॉट सेम आंसर और हाउ मेनी अंडरस्टूड? डन. ओके, फटाफट बाकी के भी निकालो.
थर्ड का बताओ, फोर्थ का बताओ, फिफ्थ का बताओ। सोहेल आ रहा है समझ में? थर्ड फोर्थ फिफ्थ, थर्ड फोर्थ फिफ्थ निकालो। डिस्टेंस ऑफ दीज पॉइंट फ्रॉम इट लाइन, ये ओरिजिन मतलब 0.0, 0.0 का इससे निकालना है डिस्टेंस। कैसे निकालेंगे? 2 × 0, x की जगह x डालो, प्लस 2 × 0, प्लस 1/√4 + 4। कैन यू राइट फॉर्मूला अगेन? यस आई विल राइट। सपोज लाइन इज ax प्लस by प्लस c इक्वल टू 0। आई वॉन्ट टू फाइंड डिस्टेंस फ्रॉम पॉइंट x1, y1। डिस्टेंस विल बी वॉट? ए मॉड ऑफ ax1 प्लस by1 प्लस c अपॉन √a² + b² ये मेरा क्या फॉर्मूला है? ax1 + by1 + c / a² + b². अब थर्ड क्वेश्चन में x1 क्या है मेरा? 0। x1 क्या है मेरा? 0। और y1 क्या है मेरा? 0। तो 2 × 0 + 2 × 0 + 1 / √2² + 2² 4 हो जाएगा। क्या आ जाएगा? 1/√8 और 1/√2। युगांश आया समझ में? ओके, बाकी फोर्थ निकालो, फिफ्थ निकालो। फोर्थ एंड फिफ्थ, फोर्थ ये माइनस है, −3x - 8y + 3। किससे डिस्टेंस निकालना है? −1, −1। सॉल्व करो, −3 × −1 - 8 × −1 + 3 / √3² - 3² + −8² क्या आएगा? 3 + 8 + 3 / 9 + 64 = √73। करेक्ट। कैन यू डू फॉर फिफ्थ वन? यू फाइंड फिफ्थ वन? (9x + 11y + 3 = 0) किससे डिस्टेंस निकालना है? −1, −5 से। डाल दो x की जगह −1, −9, माइनस ओके −9 - 55 + 3 / √81 + 121। क्या जाएगा? देखो मॉड लो, ऑलवेज टेक पॉजिटिव साइड। क्या हो जाएगा? 61/√202। ओके, 61 अपॉन कितनों को आ रहा है समझ में? हाउ मेनी अंडरस्टैंडिंग दिस? मॉड डिस्टेंस, क्योंकि हमेशा पॉजिटिव होता है, डिस्टेंस इज ऑलवेज पॉजिटिव।
हमने कभी सुना है डिस्टेंस नेगेटिव? Have you ever seen distance negative? संजय हमने सुना है माइनस 10 मीटर लंबा स्केल, या मेरा पेन का हाइट माइनस 5 मीटर है। डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव होता है इसलिए। ओके ओके नाउ हाउ विल फाइंड डिस्टेंस फ्रॉम एक्स एक्सिस एंड वाई एक्सिस? हाउ विल यू फाइंड? सपोज मेरी लाइन है 11x प्लस 4y प्लस 2 इक्वल टू 0। आई वांट टू फाइंड द डिस्टेंस फ्रॉम एक्स एक्सिस। How will we find distance from x-axis? Okay, y equal to 0 है, वो तो मैं समझ गया। सपोज मेरा एक कोऑर्डिनेट है, मेरी लाइन है 11x प्लस 4y प्लस 2 इक्वल टू 0। सपोज ये मेरी लाइन जा रही है, दोनों इंटरसेप्ट नेगेटिव होंगे। आई वॉन्ट टू फाइंड डिस्टेंस फ्रॉम सर वी विल सॉल्व एक्स कैंसिल एक्स की टर्म x and y will be zero. इस सपोज मुझे अब इस इक्वेशन की x एक्सिस से निकालनी इक्वेशन x एक्सिस से। वेदांत आपने क्या लिखा है मुझे समझ नहीं आ रहा। We will solve as it is solved. You are not given. Students, how we will do this? Unmute us. Okay, I'll unmute you. Okay, कोई student किसी को पता चल रहा है how to do? So we'll solve as it has value are not given. Solve as it is. ठीक है, मैं आपको एक hint देता हूँ, हम करते हैं। मुझे चाहिए सोयल आई विल सर एक्स प्लस सी। देखो मुझे इसका डिस्टेंस चाहिए एक्स एक्सिस से, मतलब क्या मैं लूंगा जीरो कॉमा वाई, सॉरी एक्स कॉमा जीरो एक्स एक्सिस से। अब मुझे उससे डिस्टेंस परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना है, मुझे क्या निकालना है परपेंडिकुलर डिस्टेंस। सिमिलरली वाई एक्सिस से भी कोई परपेंडिकुलर डिस्टेंस बनेगा इस पे, वो क्या हो जाएगा जीरो कॉमा वाई, सॉरी हाँ जीरो कॉमा वाई। मुझे ये एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। अब देखो आप एक्स की वैल्यू कुछ भी ले लो, आप एक्स की वैल्यू कुछ भी ले लो तो क्या हो जाएगा, एक्स ही लेता हूं मैं, इलेवन एक्स प्लस फोर वाई प्लस टू इक्वल टू जीरो। क्या लूंगा मैं, इलेवन एक्स प्लस टू अपॉन अंडर रूट ऑफ 121 प्लस 16, 11x प्लस 2 अपॉन अंडर रूट ऑफ 121 प्लस 16। दिस इज माय इक्वेशन फ्रॉम वेयर, इक्वेशन फ्रॉम x एक्सिस। अब देखो ये x की वैल्यू जैसे मैं चेंज करूंगा, परपेंडिकुलर, देखो हर पॉइंट से मेरा परपेंडिकुलर बन सकता है, देयर कैन बी इनफिनिट परपेंडिकुलर्स। हाउ मेनी परपेंडिकुलर्स कैन वी मेक? We can make infinite perpendiculars. Similarly, y से y के लिए क्या करूंगा मैं, x zero डाल दूंगा, क्या आ जाएगा 4y plus 2 upon under root of 121 plus 16. ये कहां से किस एक डिस्टेंस मिल गया मुझे y एक्सिस से। अब जब मैं y की वैल्यू चेंज करूंगा तो मुझे हर जगह से परपेंडिकुलर मिलेगा लाइन पे, बहुत सारे, ठीक है। कितनों को आया समझ में, हाउ मेनी आर अंडरस्टैंडिंग दिस, हाउ मेनी आर अंडरस्टैंडिंग दिस?
तो इसकी कोई फिक्स वैल्यू नहीं हो सकती है. यू नीड टू नो द पॉइंट्स, यू नीड टू नो द पॉइंट्स. एक स्टूडेंट ने मुझे बोला डेटा कंप्लीट नहीं है, दैट इज करेक्ट. एक्स की आपको वैल्यू पता होनी चाहिए. सपोज आई कैन टेल 2.0, देन यू कैन फाइंड, देन यू कैन फाइंड. नो फर्दर सॉल्विंग बिकॉज यू डोंट नो वैल्यू ऑफ एक्स. सोहेल एक मिनट आपको मैं अनम्यूट कर रहा हूं. Yes, Sohail, you can unmute. Sir, हम पिछले फॉर्मूले से डेराइव नहीं कर सकते. पिछले फॉर्मूले से निकाला है मैंने, बस y की जगह 0 डाल दिया. देखो x एक्सिस से डिस्टेंस निकालेंगे तो y हमेशा 0 होगा, तो y को मैंने 0 डाल दिया. So means ax plus c upon जो भी होगा वो किया ना सर आपने. हाँ, ax plus c upon under root of a square plus b square. अंडर रूट भी तो आएगा. हाँ सर. और दूसरा वाई एक्सिस के लिए फर्स्ट टर्म बी वाई. हाँ, बी वाई प्लस सी अपॉन अंडर रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर. सर ये परपेंडिकुलर लाइंस क्यों बने वो नहीं समझा. मैं बता रहा हूँ ये एक्स से कितनी भी परपेंडिकुलर लाइंस बन सकती है. मतलब एक्स की वैल्यू मैं चेंज करूंगा तो परपेंडिकुलर लाइंस परपेंडिकुलर चेंज होते जाएंगे. जैसे जैसे मैं एक्स बढ़ाऊंगा परपेंडिकुलर बढ़ते जाएगा. आ रहा है समझ में? नहीं आया क्या? वेरी वेल. हाँ, एटलीस्ट टाइप. ओके, गुड. कैन यू आंसर दिस क्वेश्चन? कैन यू आंसर दिस क्वेश्चन? व्हाट इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ अ लाइन फ्रॉम अ पॉइंट? कौन सा ऑप्शन है? ए. ए इज द आंसर. तो ठीक है, डिस्टेंस बिटवीन द पैरेलल लाइंस. अब जब मेरे पास दो पैरेलल लाइन है उनके बीच का डिस्टेंस, उनके बीच का डिस्टेंस. सपोज आई पैरेलल लाइन, वन लाइन इज 2x प्लस 3y प्लस 6 इक्वल टू 0, अदर लाइन इज 2x प्लस 3y प्लस 12 इक्वल टू 0. देखो आपको देखते ही पता चलता है, बाय सीइंग इक्वेशन ओनली यू कैन अंडरस्टैंड दैट टू लाइंस आर पैरेलल. हाउ? ए और बी क्या होता है? सेम होता है. नाउ हाउ आई फाइंड द डिस्टेंस? मॉड ऑफ c1 माइनस c2. Yes, mod of c1 minus c2 upon under root of a square plus b square. A क्या हो गया मेरा? 2 हो गया. B क्या हो गया मेरा? 3 हो गया. c1 क्या होगा? 6. c2 क्या होगा? 12. So c option रहेगा. कैसे? Mod of 6 minus 12 upon under root of 2 square plus 3 square. क्या हो जाएगा? 6 अपॉन अंडर रूट ऑफ 13. 9 प्लस 4 13. 6 अपॉन मॉड है, प्लस लेंगे. मॉड है क्या लेंगे? प्लस. मॉड मींस वी विल टेक प्लस. सपोज आई हैव अ लाइन, सपोज आई हैव टू लाइंस. सपोज 2x प्लस 5y माइनस 8 इक्वल टू 0, अदर इज 4x प्लस 10y माइनस 6 इक्वल टू 0. सी दीज टू लाइंस आर पैरेलल. बट इफ आई वॉन्ट टू टेक डिस्टेंस बिटवीन दीज टू, पहले इसका क्या करेंगे? ए और ए सेम करेंगे, बी और बी सेम करेंगे. तो क्या करूंगा मैं इसको? आई विल डिवाइड दिस बाय 2. आई विल डिवाइड दिस बाय 2. 2x प्लस 5y माइनस 3 इक्वल टू 0. नाउ आई विल टेक दीज टू लाइन्स एंड आई विल फाइंड द डिस्टेंस. हाउ? c1 माइनस c2 माइनस 8 माइनस ऑफ माइनस 3 अपॉन अंडर रूट ऑफ 4 प्लस 25. वॉट विल बी द आंसर? माइनस 5 का मॉड अपॉन अंडर रूट ऑफ 29. माइनस 5 का मॉड क्या होता है? प्लस 5. प्लस 5 बाय 29. दिस इज द आंसर. कितनों को आया समझ में? हाउ मेनी अंडरस्टूड?
आ रहा है समझ में? सो कुछ नहीं करना है, बस कॉन्स्टेंट्स को, कॉन्स्टेंट्स को आपको माइनस करके आंसर निकालना है, ठीक है? कैन यू फाइंड डिस्टेंस बिटवीन दीज टू पैरेलल लाइंस एंड कैन यू टेल मी द आंसर? कैन यू फाइंड डिस्टेंस बिटवीन दीज टू पैरेलल लाइंस एंड कैन यू टेल मी द आंसर? इन दोनों लाइंस, इन पैरेलल लाइंस के बीच का डिस्टेंस निकाल के क्या आंसर बताओगे आप? कैन यू सॉल्व दिस क्वेश्चन फर्स्ट? थ्री एक्स प्लस फोर वाई इक्वल टू नाइन एंड थ्री एक्स प्लस फोर वाई इक्वल टू एट. थ्री एक्स प्लस फोर वाई माइनस नाइन इक्वल टू जीरो. थ्री एक्स प्लस फोर वाई माइनस एट इक्वल टू जीरो. क्या हो जाएगा? मॉड ऑफ माइनस नाइन प्लस एट. अब देखो राइट साइड से भी सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है. अपॉन अंडर रूट ऑफ थ्री स्क्वायर प्लस फोर स्क्वायर. क्या आ जाएगा? वन बाय फाइव. पहले का वन बाय फाइव. दूसरा 3x plus 4y equal to 9 and 6x plus 8y by 4. किसी को डाउट हो तो पूछ लेना. इसको पहले डिवाइड करो. 3x plus 4y minus 9 equal to 0. 3x plus 4y minus 2 equal to 0. अब सॉल्व करो. क्या आएगा? minus 9 plus 2 upon under root of 3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर. मॉड ले लो 7 बाय 5. वेरी गुड, आया आप सबको. ओके, ये वाला करो. थर्ड का आंसर, व्हाट विल बी द आंसर ऑफ थर्ड? सेवन बाय थर्टीन माइनस ट्वेंटी. देखो राइट साइड को भी डायरेक्ट पुट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है. अपॉन मॉड ऑफ ट्वेल्व स्क्वायर प्लस फाइव स्क्वायर. सेवन बाय थर्टीन. दिस इज हाउ वी फाइंड डिस्टेंस बिटवीन, दिस इज हाउ वी फाइंड डिस्टेंस बिटवीन पैरेलल लाइंस. ओके ओके, नाउ स्टूडेंट्स लेट्स डू सम क्वेश्चंस. आपको मैं लाइंस का काफी कॉन्सेप्ट कवर हो गया है. आई वॉन्ट यू टू सॉल्व सम क्वेश्चंस, सम टेन क्वेश्चंस, सम टेन क्वेश्चंस. वी विल डू, वी विल डू सम टेन क्वेश्चंस. ओके, क्वेश्चन नंबर 53. विल गो टर्न बाय टर्न. अब ये रेंडम है, जो भी आपने कॉन्सेप्ट पढ़ा है उससे आएगा, आपको लगा के करना पड़ेगा, ठीक है? द वैल्यू ऑफ एक्स फॉर विच पॉइंट दिस दिस एंड दिस आर कोलिनियर. ये तीन पॉइंट है, ये कोलिनियर है. फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स. हाउ वी विल डू दिस क्वेश्चन? स्लोप, यस. सब स्लोप क्या होना चाहिए? इक्वल. देखो कोलिनियर मतलब क्या? तीनों का स्लोप, तीनों एक ही लाइन में, तीनों एक. व्हाट आर कोलिनियर पॉइंट्स व्हिच लाई ऑन अ सेम लाइन, व्हिच लाई ऑन अ सेम लाइन. मेरे ए बी सी पॉइंट्स है सपोज, ये तीनों क्या है मेरे?
एक ही लाइन में, क्या करूंगा मैं इनका स्लोप निकाल लूंगा। स्लोप क्या होना चाहिए? इक्वल। वेरी गुड। क्या आया आपका? ए आया। कैसे निकालते हैं? इन दो का और इन दो का स्लोप निकाल लो। 5 - 1/4 - 2 शुड बी इक्वल टू 1 + 1/2 - x। 4/2 इज इक्वल टू 2/2/2 - x। कौन सा ऑप्शन आ रहा है? ए या बी? युगांश, ए आ रहा है। ओके, एक स्टूडेंट ने बी बोला तो डाउट हो गया। चलो ठीक है, आप सब दोगे तो पता चलेगा। चलो ठीक है, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन, डिस्टेंस ऑफ अ पॉइंट -1, 1 फ्रॉम अ लाइन। डिस्टेंस ऑफ अ पॉइंट -1, 1 फ्रॉम अ लाइन, इस पे क्या लगाएंगे हम? व्हाट विल पुट हियर? डिस्टेंस फॉर्मूला, इसको लेकिन सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, आप डायरेक्ट नहीं लगा सकते। कैसे? 12x + 72 = 5/-10, 12x - 5y + 82 = 0। अब लगाओ। मुझे नहीं पता क्यों आपने एनसीईआरटी में देखे ऐसे क्वेश्चंस, ये सारे एनसीईआरटी के, मतलब कि एनसीईआरटी के ऑब्जेक्ट, एनसीईआरटी का ऑब्जेक्टिव है उसके सब्जेक्टिव है। हाँ वही, ऐसे देखो आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको फिर बनेगा। एनसीईआरटी के हो अभी तो आप ऐसे प्रैक्टिस करते रहोगे तो आपको क्या होगा, आपको तो सारे क्वेश्चंस रट जाएंगे। ठीक है, -12 - 5 + 82 / 13 क्या है आंसर? मॉड 65/13। फाइव हो गया, यस, 13/5 = 65। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, the perpendicular from origin to line meets it at point -1, 2. The value of m plus c, find the value of m plus c. मेरी लाइन है एक, पर ओरिजिन से मैंने क्या बनाया? परपेंडिकुलर। ये कहां पे मिल रहा है इसको? -1, 2 पे। फाइंड द वैल्यू ऑफ m प्लस सी। कैसे करेंगे? क्या आप m और c की वैल्यू निकाल सकते हो? कैन यू फाइंड द वैल्यू ऑफ m एंड c? ये 0, 0 है, ये परपेंडिकुलर ड्रॉ किया जी ओरिजिन से, जब मैंने लाइन पे परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, कौन सी लाइन पे? y = mx + c पे। जब मैंने 0, 0 से y = mx + c पे परपेंडिकुलर ड्रॉ किया तो वो कहां पे मिला इसको? -1, 2 पे मिला। फाइंड द वैल्यू ऑफ m प्लस c, द वैल्यू ऑफ m प्लस c। कैसे सॉल्व करेंगे? देखो
पहला चीज ये देखो, ये लाइन सपोज y इक्वल टू mx प्लस टू मेरी एक लाइन है और ये मेरी दूसरी लाइन है परपेंडिकुलर, क्या ये आपस में परपेंडिकुलर है? है, मतलब क्या दोनों का स्लोप क्या होगा? दोनों का स्लोप का प्रोडक्ट माइनस वन होगा। माइनस एम प्लस सी इक्वल टू टू, एम प्लस सी निकालना है, एम प्लस सी। अब देखो लाइन वन का स्लोप, लाइन वन का स्लोप एम है, लाइन टू का स्लोप क्या होगा? लाइन टू का स्लोप क्या होगा? व्हाट इज स्लोप ऑफ लाइन टू? टू बाय माइनस वन इक्वल टू माइनस टू, माइनस टू इंटू एम इज इक्वल टू माइनस वन। इसका स्लोप और जो ये लाइन है इसका स्लोप का प्रोडक्ट माइनस वन, क्यों परपेंडिकुलर है? तो एम इक्वल टू वन बाय टू आएगा, एम इक्वल टू वन बाय टू आएगा, सी भी आ जाएगा मेरा, सी कैसे आएगा? अब देखो लाइन की इक्वेशन क्या होगी मेरी, y इक्वल टू वन बाय टू एक्स प्लस सी। अब मैं जब x और y की वैल्यूज डालूंगा माइनस वन कॉमा टू तो मुझे सी मिल जाएगा। ठीक है, पहले ये बताओ कितनों को समझ में आया, हाउ मेनी अंडरस्टूड दिस, यहां तक कितनों को समझ में आया? I'll again explain. Okay, I'll again explain. तो ठीक है, क्वेश्चन में क्या दिया है? Perpendicular from origin to the line y equal to mx plus c. Perpendicular from origin to the line y equal to mx plus c. meets it at the point minus one comma two. जब मैंने ओरिजिन से परपेंडिकुलर बनाया तो इस लाइन को कहां पे ये मिल रही है? माइनस वन कॉमा टू पे, माइनस वन कॉमा टू पे। फाइंड द वैल्यू ऑफ एम प्लस सी, फाइंड द वैल्यू ऑफ एम प्लस सी। अब देखो मुझे लाइन का स्लोप, ये पहली लाइन वन, ये एल वन है और ये एल टू है। एल वन क्या है मेरी, जो वाई इक्वल टू एम एक्स प्लस सी है। एल टू क्या है, जो ओरिजिन और माइनस वन कॉमा टू को ज्वाइन करके बन गई। अब देखो लाइन वन एंड लाइन टू परपेंडिकुलर है, तो लाइन वन का स्लोप और लाइन टू के स्लोप का प्रोडक्ट क्या होगा? माइनस वन होगा। एम वन एम टू इक्वल टू माइनस वन, जब दो लाइन परपेंडिकुलर होगी। एम वन मेरा एम हो गया, एम टू क्या हो जाएगा इसका स्लोप, कैसे निकालेंगे? टू माइनस जीरो अपॉन माइनस वन माइनस जीरो बिकम्स माइनस टू, माइनस टू इंटू एम इज माइनस वन, एम इक्वल टू वन बाई टू। आया समझ में? m कैसे आया, आया समझ में? रोशन, कंचन, साक्षी, सोहेल, साक्षी आया आपको समझ में? सोहेल क्या डाउट है आपको? नहीं आया, चलो ठीक है, ठीक है मैं आपसे पूछते जाऊंगा, मुझे बताते जाना, ठीक है? बाकी स्टूडेंट्स आगे के क्वेश्चंस कर सकते हैं, इसको कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है? अब बताओ मेरी लाइन है वाई इक्वल टू एम एक्स प्लस सी, अ परपेंडिकुलर फ्रॉम ओरिजिन टू लाइन एम एक्स प्लस सी, ये मेरी लाइन है वाई इक्वल टू एम एक्स प्लस सी, ये मेरी ओरिजिन से लाइन, ओरिजिन से जा रहा है लाइन। देखो परपेंडिकुलर फ्रॉम ओरिजिन टू लाइन, ओरिजिन से मैं परपेंडिकुलर बना रहा हूं y इक्वल टू mx प्लस c पे, मीट्स इट एट अ पॉइंट माइनस वन कॉमा टू। ओरिजिन से परपेंडिकुलर माइनस वन कॉमा टू पे मीट कर रहे हैं। इतना आया समझ में सोहेल, साक्षी? इतना आया। अब मुझे m प्लस सी निकालना है। देखो m प्लस सी निकालने के लिए मुझे m चाहिए और मुझे c चाहिए, मुझे m चाहिए और c चाहिए, m और c। देखो m कैसे निकालूंगा, देखो इस लाइन का स्लोप, ये जो y इक्वल टू एम एक्स प्लस सी जा रही है और ये जो दूसरी लाइन है ओरिजिन और माइनस वन कॉमा टू को ज्वाइन कर रही है, ये दोनों परपेंडिकुलर है,
अब मैं इस लाइन का स्लोप निकालता हूँ, इस लाइन का स्लोप क्या होगा, 2 माइनस 0 अपॉन माइनस 1 माइनस 0, क्या आएगा माइनस 2, इसका स्लोप माइनस 2 है और इस लाइन का स्लोप क्या है, m है, दोनों परपेंडिकुलर है, इतना आ रहा है सोहेल और साक्षी समझ में, दोनों क्या है परपेंडिकुलर है, m और माइनस 2 परपेंडिकुलर है, मतलब क्या माइनस 2 इंटू m इज इक्वल टू माइनस 1, इतना आया समझ में, परपेंडिकुलर है ना, माइनस माइनस कट जाएगा, m इक्वल टू 1/2 आ गया। अब मेरे को m 1/2 आ गया तो मैं अब इस लाइन में m डाल देता हूं, y इक्वल टू 1/2 x प्लस सी। अब देखो माइनस 1, 2 इस लाइन से जा रहा है, माइनस 1, 2 इस लाइन से जा रहा है, हो सकता है देखते हैं, तो मैं माइनस 1, 2 इस लाइन में डाल दूंगा, y 2 हो जाएगा इक्वल टू माइनस 1/2 प्लस सी, सी इक्वल टू 2 प्लस 1/2, सी इक्वल टू 2 प्लस 1/2 और m क्या है मेरा 1/2 है, m प्लस सी क्या हो जाएगा 2 प्लस 1/2 प्लस 1/2, हाफ हाफ 1 हो जाएगा, 3 आ जाएगा, बी इज द आंसर। आया समझ में साक्षी सोहेल? ओके, क्वेश्चन नंबर 56, ये आपकी शीट के क्वेश्चन है सारे, क्वेश्चन नंबर 56 का आंसर क्या होगा, फाइंड द वैल्यू ऑफ के फॉर विच द लाइन के माइनस 3x माइनस 4 माइनस के स्क्वायर वाई प्लस के स्क्वायर माइनस 7k प्लस 6 इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस, इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस, हाउ अदर केम हाफ, एम हाफ आया ना, किया था मैंने अभी, एंड वाई इक्वल टू है, y इक्वल टू 1/2 एक्स प्लस सी, y की जगह 2 डालो, x की जगह माइनस 1 डालो, फिफ्टी सिक्स का आंसर क्या होगा, द वैल्यू ऑफ के फॉर विच द लाइन दिस दिस प्लस दिस इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस, एम नेगेटिव क्यों लिया है, प्लस लिया है मैंने, एम प्लस लिया है, माइनस एक्स है, माइनस एक्स है मेरा, माइनस वन मेरा एक्स है, जब आप माइनस वन पुट करोगे एक्स की जगह माइनस वन डालोगे तो माइनस हाफ हो जाएगा, टू माइनस हाफ प्लस सी, देखो 56, देखो इक्वेशन पैरेलल टू एक्स एक्सिस है, मतलब क्या ए जीरो हो जाता है, मैंने बताया था, देखो ए एक्स प्लस बी वाई प्लस सी इक्वल टू जीरो, पैरेलल टू एक्स एक्सिस मतलब एक्स ए इक्वल टू जीरो, पैरेलल टू वाई एक्सिस, पैरेलल टू वाई एक्सिस मतलब बी इक्वल टू जीरो, तो क्या हो जाएगा पैरेलल टू एक्स एक्सिस मतलब के माइनस 3 इक्वल टू 0, के इक्वल टू 3, क्या आएगा आंसर मेरा, ए आएगा। ओके, कितनों को ये चारों अभी तक बने, हाउ मेनी गॉट आंसर और अंडरस्टूड ऑल दिस 4 क्वेश्चन, मोर इंटरैक्टिव, ठीक है, मैं आपका चैट बॉक्स वो कर देता हूँ, यू कैन अनम्यूट, लेकिन ध्यान रखना यू रिमेम्बर टू म्यूट, जस्ट वेट अ मिनट। ओके, नाउ यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ।
कभी भी कर सकते हो, पर ध्यान रखना बीच में म्यूट रखने का, ठीक है? बोलो बोलो सोहेल, यू कैन अनम्यूट सर। 57 क्वेश्चन वापस बोले ना। 57 तो अभी पढ़ाया ही नहीं। नहीं सर, 56। 56 क्या है? लाइन पैरेलल टू एक्स एक्सिस है। के की वैल्यू फॉर व्हिच लाइन इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस। लाइन एक्स एक्सिस के पैरेलल कब होती है? जब एक्स का कोफिशिएंट जीरो होता है। एक्स का कोफिशिएंट जीरो कब होगा? जब के इक्वल टू 3 होगा, मतलब ए ऑप्शन। आया समझ में? के माइनस 3 इक्वल टू 0, के इक्वल टू 3, ठीक है? अब स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में मैं थोड़ा और एडिट करता हूं। पैरेलल टू वाई एक्सिस पास थ्रू ओरिजिन, मेरी ये लाइन है k माइनस 3x माइनस 4 माइनस k स्क्वायर y प्लस k स्क्वायर माइनस 7k प्लस 6 इक्वल टू 0 इज पैरेलल टू y एक्सिस। व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ k व्हेन लाइन इज पैरेलल टू y एक्सिस? व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ k व्हेन लाइन इज पैरेलल टू y एक्सिस? देखो 4 इक्वल टू के स्क्वायर, राइट? क्यों? क्योंकि बी जीरो होना चाहिए, तो के विल बी इक्वल टू प्लस माइनस टू। साक्षी आया समझ में? हर्षल, प्लस माइनस टू, ओके? पास थ्रू ओरिजिन, लाइन पास थ्रू ओरिजिन, लाइन जब भी देखो, सी ए एक्स प्लस बी वाई प्लस सी इक्वल टू 0। अगर मेरा ए 0 है तो पैरेलल टू एक्स एक्सिस, बी 0 है पैरेलल टू वाई एक्सिस, सी 0 है तो ओरिजिन। देखो जब भी लाइन मेरी ओरिजिन से पास करती है, मेरा क्या होगा? ये 0 हो जाएगा, कॉन्स्टेंट टर्म 0 हो जाएगा। कॉन्स्टेंट टर्म क्या हो जाएगा? 0। मतलब जो ओरिजिन से पास कर रही है, k स्क्वायर माइनस 7k प्लस 6 बिकम्स 0। ये चीज याद रखना, ओरिजिन से जब भी पास करती है लाइन, कॉन्स्टेंट टर्म 0 हो जाता है। कैन यू टेल मी द वैल्यू ऑफ k? क्या आएगा? k स्क्वायर, इसको स्प्लिट करो, माइनस 7k, माइनस 7k क्या होगा? माइनस 6k होगा, माइनस 6k माइनस k प्लस 6 इक्वल टू 0। k इक्वल टू 6, k इक्वल टू 1, तो k इक्वल टू 6 और k इक्वल टू 1 में मेरा पास थ्रू ओरिजिन होगा। क्यों? क्योंकि कॉन्स्टेंट टर्म 0 हो जाएगा, ठीक है? यहां तक कितनों को आ रहा है? हाउ मेनी आर अंडरस्टैंडिंग दिस हियर? चलो ठीक है, क्वेश्चन नंबर 57। A line through points minus 1, 1 and 5, 7 is divided by a line x plus y equal to 4 in ratio 1:k. The value of k is. इसमें क्या लगेगा? इस क्वेश्चन में क्या लगेगा? सेक्शन फॉर्मूला एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, वेरी गुड। माइनस 1, 1 एंड 5, 7 इज डिवाइडेड बाय एक्स प्लस वाई इक्वल टू 4। सपोज मैं रेंडमली एक लाइन बना देता हूं,
एक्स प्लस वाई इक्वल टू फोर, किस में डिवाइड हो रही है, वन रेस टू के, ऐसी लगाते हैं। अब देखो मुझे ये पॉइंट मिल जाएगा जो इसको वन रेस टू के में डिवाइड कर रहा है, ये पॉइंट क्या होगा, वन इंटू फाइव माइनस के इंटू वन अपॉन वन प्लस के कॉमा वाई एक्सिस के लिए भी यही करूंगा, क्या होगा, वन इंटू सेवन प्लस के अपॉन वन प्लस के, ये एक्स कॉमा वाई पॉइंट मिल गया जो इस लाइन को माइनस वन कॉमा वन और फाइव कॉमा सेवन की लाइन को, जो लाइन जा रही है इसको, ये पॉइंट वन रेशो के में डिवाइड कर रहा है। ठीक है, कुछ बच्चों का आ गया ये, ओके स्टूडेंट्स, यहां तक कितनों को समझ में आ रहा है, यस। अब ये एक्स और वाई की जो वैल्यू आएगी आप इसको इस इक्वेशन में डाल देना। हाउ मेनी आर अंडरस्टैंडिंग टिल दिस पॉइंट, हाउ मेनी आर अंडरस्टैंडिंग, डाल दो x की वैल्यू 5 माइनस के अपॉन 1 प्लस के प्लस 7 प्लस के अपॉन 1 प्लस के इज इक्वल टू 4, 5 माइनस के अपॉन 7 प्लस के इज इक्वल टू 4 1 प्लस के, सॉल्व कर दो, ये तो शायद कट गया, 12 इक्वल टू 4 1 प्लस के, ये इधर आएगा 12 बाय 4 इज इक्वल टू 1 प्लस के, 1 प्लस के इज इक्वल टू 3, के इज इक्वल टू 2, वेरी गुड, ओके। कितनों को समझ में आया और कितनों को बना, मतलब कितनों को आ गया, हाउ मेनी अंडरस्टूड, आ रहे, चलो वेरी गुड। फिफ्टी एट, क्वेश्चन नंबर 58 कैसे करेंगे, इफ थ्री पॉइंट्स एच कॉमा जीरो ए कॉमा बी जीरो कॉमा के lies on a line, then मेरी एक लाइन है उसमें तीन पॉइंट है, अच्छा एक ने आंसर दे दिया, बी देखो एच कॉमा जीरो ये हो गया, जीरो कॉमा के ये हो गया, एनसीईआरटी का है, वेरी गुड, ए कॉमा बी हो गया, इक्वेशन क्या हो जाएगी लाइन की, देखो ये और ये पॉइंट मिलके लाइन की इक्वेशन बना रहे, कौन सा फॉर्म, ये एच है और ये के है, इंटरसेप्शन फॉर्म, एक्स माइनस एच प्लस वाई बाय के इज इक्वल टू वन, अब ये लाइन कहां से जा रही है, मेरी ए कॉमा बी से, तो मैं एक्स की जगह ए डाल दूंगा, वाई की जगह बी डाल दूंगा, ए बाय एच प्लस बी बाय के इज इक्वल टू वन, मेरा बी ऑप्शन हो गया। तो ठीक है 59 तो 60 काफी इजी क्वेश्चन है, मैं अभी जंप करके क्वेश्चन नंबर 61 पे जाना चाहता हूं, 61 61 कैसे करेंगे, हाउ वी विल डू क्वेश्चन नंबर 61, रिड्यूस द इक्वेशन इन नॉर्मल फॉर्म, वेयर इज पी, देखो कैसे लिखते हैं हम, एक्स कॉस अल्फा प्लस वाई साइन अल्फा इज इक्वल टू पी, पी क्या होता है,
डिस्टेंस होता है, जब मैं लाइन पे परपेंडिकुलर बनाता हूँ ओरिजिन से तो ये पी डिस्टेंस होता है, और अल्फा एंगल होता है जो मेरा परपेंडिकुलर एक्स एक्सिस से बनाता है। अब मुझे इसको कन्वर्ट करना है नॉर्मल फॉर्म में, तो रूट थ्री एक्स प्लस वाई इक्वल टू एट। अब मैं इसको क्या करूंगा, आई विल कन्वर्ट इनटू नॉर्मल फॉर्म। अब इसको मैं नॉर्मल फॉर्म में कन्वर्ट करूंगा कैसे, सपोज ये मेरा बेस हो गया और ये मेरा वन जो है परपेंडिकुलर हो गया, हाइपोटेनियस क्या हो जाएगा, अंडर रूट ऑफ थ्री प्लस वन, जैसे आप ट्रिग्नोमेट्री में करते थे, टू हो जाएगा, राइट? तो रूट थ्री बाय टू एक्स प्लस वन बाय टू वाई डिवाइड बाय टू इंटू टू, डिवाइड बाय टू इंटू टू, रूट थ्री बाय टू क्या हो जाएगा मेरा, कॉस ऑफ थर्टी एक्स प्लस साइन ऑफ थर्टी वाई इक्वल टू फोर। अल्फा मेरा निकल गया 30 और पी निकल गया 4। ओके, कितनों को आया समझ में ये, कितनों को आया समझ में? आया सबको? सोहेल, ओके स्टूडेंट 62, आप सब गूगल क्लासरूम ज्वाइन कर लेना, आज युगांश आप ज्वाइन कर लेना, ठीक है? क्वेश्चन नंबर 62। डिस्टेंस बिटवीन पैरेलल लाइंस इज ए बाय बी, देन ए प्लस बी इज, कैसे करेंगे? ये लास्ट क्वेश्चन आज का, देन आई वांट टू डिस्कस समथिंग मोर विथ यू। आफ्टर दिस आई वांट टू डिस्कस समथिंग, द डिस्टेंस बिटवीन लाइन दिस एंड दिस इज ए बाय बी, निकाल लो, 7 माइनस 5 अपॉन अंडर रूट ऑफ 3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर इज इक्वल टू ए बाय बी। टू बाय फाइव इज इक्वल टू ए बाय बी, तो ए इक्वल टू टू, बी इक्वल टू फाइव, ए प्लस बी इक्वल टू सेवन। हाँ, मुझे वही डिस्कस करना है, ठीक है स्टूडेंट्स? चलो ठीक है स्टूडेंट्स, अभी नोटबुक बंद कर दो, कोई डाउट हो तो पूछो। आई वॉन्ट टू डिस्कस समथिंग इम्पोर्टेंट विथ यू, मीटिंग छोड़ के मत जाना। हो गया, सब क्लियर है डाउट? Okay, I'll discuss now something.